મળતી માહિતી અનુસાર સુરતના લિંબાયત સ્થિત ખાનપુર પાસે સત્તર વર્ષે શેખ શમસુલ મંજુલ આલમ પરિવાર સાથે રહેતો હતો તેના પિતા જરી ડાયમંડ નું કામ કરે છે ત્યારે તેને અન્ય એક ભાઈ અને બે બહેન છે અકસ્માતની ઘટનામાં લોકોએ ટ્રક ચાલકને પકડીને પોલીસના હવાલે કર્યો હોવાનું હાલ જાણવા મળ્યું છે આ મામલે પોલીસે વધુ તપાસ હાથ ધરી છે મેં મંજુર આલમ હારૂન શેખ મેરા લડકા શમસુલ કમર ટ્યુશન કે લીએ જા રહ્યા હતા ઘર સે સાડા સાત બજે નીકળ્યા मैं सोया रह गया इसके लिए उनको छोड़ नहीं पाया तो वो आज खुद से चाबी ले कर बघैर कहे हुए निकल गया और उसका एक्सीडेंट हो गया अपने संगम से निकला और तैबा मस्जिद के पीछे वाला रास्ता है वहाँ पे एक ट्रक वाले ने उनको दबा दिया तो उनको आप जो है से कहना ये है कि देखिए तपास करिए और उनको जो है जो दोषी है उनको सजा मिले और वालियों से खास करके निवेदन है और उनसे खास अपील है कि अपने बच्चों को गाड़ी प्रोवाइड ना करें खुद से छोड़े तो ज़्यादा बेहतर है ऐसा हादसा किसी के भी साथ हो सकता है दसवीं में मेरा लड़का पढ़ रहा था अभी उसका बोर्ड का एग्जाम था ये अभी कुछ ही टाइम बाकी रह गया है डेट आ चुका है उसका और उसमें एक जो है से वहाँ पे लोग ऐसा बताते हैं कि वो ऑटो वाले ने उसको दबाया उसके चक्कर में और वो आपात खोया और ट्रक वाले ने उसको फिर चढ़ा दिया तो पुलिस से हमारी जो है से अपने लिमायत पुलिस से ये गुहार है कि थोड़ा छानबीन करे और उनका जो है से जो भी हो न्याय दे जी